दोस्तों, क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे प्राचीन जानवर कौन सा है? कौन से जानवर ने धरती पर सबसे पहले जन्म लिया? आज की इस वीडियो में हम आज आपको दुनिया के सबसे प्राचीन और खतरनाक जानवरों से रूबरू करवाने वाले हैं। ये जानने के लिए दोस्तों वीडियो में बने रहे लास्ट तक हमारे साथ। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को प्रेस कर ले ताकि आने वाली ऐसी इंटरेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अब हम बात करते हैं स्टेनोकोरा। जेल फिश की तरह दिखने वाला ये जानवर उसी जानवर प्रजाति से आया है जिस प्रजाति से मनुष्य आए थे। इस जानवर को पहली बार 700 मिलियन वर्ष पहले देखा गया था, जबकि डायनासोर की उत्पत्ति 230 मिलियन वर्ष पहले मानी जाती है। इससे साफ जाहिर होता है कि जानवर डायनासोर से भी पहले से ही धरती पर मौजूद थे। इसको आज भी महासागरों में तैरता हुआ देखा जा सकता है। ये जानवर 4 मिलियन तक समुद्र की गहराई में चले जाते हैं। अगर इनके शरीर की बनावट की बात करें तो इनकी शरीर की बनावट कुछ अजीब ही लगती है। मेमथ एलिफेंट। दोस्तों, हम आज के हाथी की नहीं बल्कि 7 मिलियन वर्ष पहले के हाथी की बात कर रहे हैं। इनका आकार इतना बड़ा था कि आज के हाथी तो इनके सामने एक दूध पीता हुआ बच्चा लगता है। इनके लंबे लंबे दांत और घने और लंबे लंबे बाल हुआ करते थे। इनका शरीर बहुत ही विशालकाय था। ये जानवर ठंडे यानी कि बर्फीले इलाकों में रहा करते थे। इन्हें आज के हाथियों का पूर्वज भी माना जाता है। हाल ही में कनाडा के यूकोन में एक खोज हुई थी जहां एक हाथी का कंकाल मिला, पर यह कंकाल आज के हाथियों की तुलना में कहीं काफी ज्यादा बड़ा था। पर अफसोस की बात तो यह है कि आज ये जानवर विलुप्त हो चुका है। डायनासोर धरती के सबसे प्राचीन खतरनाक जानवर माने जाते हैं। कभी धरती पर डायनासोर का राज हुआ करता था। जब इंसान धरती पर नहीं आए थे, इससे पहले डायनासोर का ही धरती पर कब्जा था। ये जानवर काफी विशालकाय थे। ये मांसाहारी और शाकाहारी दोनों ही थे। इनका अंत कैसे हुआ, ये एक बहुत ही अजीब घटना थी। कहा जाता है कि एक उल्का पिंड धरती से टकराया था। इसी घटना के बाद धरती पर आग फैल गई। इसी घटना ने डायनासोर का खात्मा भी कर दिया। अगर आज डायनासोर जिंदा होते तो शायद इंसानों का जन्म भी नहीं होता। हाइड्रा। यह जानवर बहुत ही खतरनाक था। यूनान की कई किताबों में इस जानवर का जिक्र देखने को मिलता है। कहा जाता है कि यह जानवर मुंह से आग उगलता था। इतना ही नहीं, ये भी कहा जाता है कि जानवर इतना जहर उगल देता था जो इनके आसपास की वाली मछलियां भी जहरीली हो जाती थी, जो मछुआरों की सबसे बड़ी मुसीबत बनती थी। कोलोजन एस्क्वायर। ये जानवर आपको डराने के लिए काफी है। समुद्र में रहने वाला ये जानवर बहुत ही विशालकाय था। इसे समुद्री डायनासोर भी कहा जाता था। इनकी एक आंख होती थी, वो भी बहुत ही बड़ी और खतरनाक। लोगों का मानना था कि ये जानवर समुद्र से होकर जाने वाले छोटे मोटे जहाज नावों को डुबो देता था। मेगन टेरोन। कैट फैमिली का ये एक खतरनाक जानवर था। इनकी बॉडी लेपर्ड टाइगर चीता से मिलती जुलती थी। इनके दांत बहुत ही खतरनाक और नकुले होते थे, पर ये जानवर काफी भारी होते थे। इनके पंजे और दांत आज के शेरों के मुकाबले कहीं खतरनाक और लंबे होते थे। इनकी लंबी लंबी मूछें भी हुआ करती थी। इनका फाइट फोर्स आज के चीता शेर से कहीं ज्यादा था। यह जानवर आज आपको देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों, ये थे कुछ खास गिने चुने दुनिया के सबसे प्राचीन और खतरनाक जानवर। दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली ऐसी इंटरेस्ट वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिले।